हाय वेलकम बैक टू जूरिक पेट एसोसिएशन। माय नेम इज ईशान। मेरे पास ये काफ़ी अच्छा क्वालिटी में, हेल्थी क्वालिटी में और बहुत ही एक्टिव और मस्कुलर लुक का अमेरिकन बुल्ली का पपी का वीडियो आया है फ्रॉम अमृतसर पंजाब एंड इज माइक्रो अमेरिकन बुल्ली। सो इफ़ एनीबडी रिक्वायर्ड 10 सेलर्स नंबर ऑन स्क्रीन, उसमें कॉल करके आप डिटेल्स वगैरह ले सकते हैं। काफ़ी अच्छे क्वालिटी में, हेल्दी क्वालिटी में है। ये ऑल ओवर इंडिया तक डिलीवरी हो जाएगा। पपीज़ का हेल्थ आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही एक्टिव पपी है और ये मदर के साथ इसका फोटो है। सो इफ़ एनीबडी रिक्वायर्ड 10 सेलर्स नंबर ऑन स्क्रीन, उसमें कॉल करके और बाकी प्राइस वगैरह डिटेल्स वगैरह आप ले सकते हैं।